السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى في مقام آخر: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جنہیں ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بنا کر کے بھیجا گیا. برادران اسلام، معزز سامعین کرام، قابل احترام علماء کرام، آج بتاریخ 29 آج بتاریخ 29 جماد الاول 1423 ہجری مطابق 8 اگست سن 2002 عیسوی کے اس عظیم الشان پروگرام میں جو مکتب طوعۃ الجالیات ریاض الخبرہ کے زیر اہتمام منعقد ہوا ہے، جس موضوع پر آپ حضرات سے لب کشائی کرنے کی سعادت حاصل کرنے جا رہا ہوں، وہ موضوع ہے ایمان کے ثمرات، ایمان کے فوائد، ایمان کے فائدے کیا ہیں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سچا پکا مومن بنائے، اور ایمان کی شیرنی اور اس کی مٹھاس اور اس کی حلاوتیں ہمیں عطا فرمائے، اور اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اور ہمیں اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. ابھی آپ برادرم عبدالحیث سرور صاحب سے ایک بڑی ہی مقدس اور بڑی ہی پیاری نظم، جو حدیث پاک کا لب لباب ہی نہیں بلکہ میں کہوں کہ اس کا لفظی ترجمہ تھا، جسے برادرم نے شعر کے پیرائے میں ڈھالا تھا، اور یہ بہت بڑے تجربے اور فن کی بات ہوتی ہے. شعرا تو بہت ہیں، آپ کو بہت سارے ملیں گے، لیکن حقیقی شاعر وہی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے کلام کو نظم کر کے اسے الفاظ کی موتیوں سے ایک لڑی میں پرو کر مسلمانوں کی خدمت میں رکھے. شعر کی عظمت، شعر کے تقدس کا پتہ آپ کو حدیث پاک ہی سے لگتا ہے کہ ساتھ وہ خوش نصیب لوگ ہوں گے جو کل اس دن، جس دن زمین تابع کی سورج میل دو میل کے فاصلے پر ہوگا، اور العطش کی صدائیں، پیاس اور پیاس کی صدائیں چاروں طرف گونجیں گی، ایسے ماحول میں ایک فضا، ایک سرزمین ایسی بھی ہوگی جہاں عرش اللہ عز و جل کے عرش کا سایہ ہوگا، اور وہاں کون کون لوگ ہوں گے آپ حضرات نے ابھی سماعت فرمایا. شعر بڑے ہی اشعار، بڑے ہی مقدس، بڑے ہی پرسوز، اور بڑے ہی جو ہے معنی خیز تھے. ظاہر ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، لیکن چلتے چلتے ہمارے محترم شاعر نے
अल्लाह की रहमतों को महदूद करते हुए सिर्फ़ अपनी ज़ात तक महदूद रखा और कहा कि सरवरे आसी की ये दुआ है, ऐ अल्लाह सरवरे आसी की ये दुआ है कि उसे जन्नत में, उसे क़यामत के दिन अपने अर्श का साया नसीब फरमाए। मैं कहता हूँ मेरे भाई, शायर को अपनी ज़ात बहरहाल नज़र आई, लेकिन हमारे ये हम जैसे गुनहगार, हम जैसे बेकसो सहारा मुसलमानों के लिए भी अगर आप दुआ कर देते तो मैं समझता हूँ ना आपका कुछ बिगड़ता, हम भी फैज़याब होते और अल्लाह तबारक व ताला आपकी दुआओं के बदले हमें भी अपने अर्श का साया नसीब फरमाता। तो आप अपने शेर में तब्दीली पैदा कीजिए और सरवरे आसी के बजाय आप यूँ कहिए कि ऐ अल्लाह हम मुसलमानों को भी दे अर्श का साया, हम तमाम मुसलमानों को क़यामत के दिन, अल्लाह उस दिन जिस दिन उसके अर्श के सिवा किसी का साया नहीं होगा, हम सब मुसलमानों को अल्लाह अर्श के साए के नीचे जगह अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे अजीज़ों, मेरे भाइयों, आज का मौजू बड़ा ही अहम और बड़ा ही दिलचस्प और बड़ा ही प्यारा और बड़ा ही माना खेज और बड़ा ही ज़रूरत और बड़ी अहमियत का हामिल है। हम सब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अज़्ज़ा वजल के ऊपर ईमान लाते हैं, मुसलमान हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने आप को मुसलमान भी कहते हैं, मोमिन भी कहते हैं। लेकिन आज की तकरीर, आज का जो मौजू है, इस मौजू में हम सब को अपने अपने ईमान को खंगालना है, अपने अपने ईमान का मुहासबा करना है, अपने अपने ईमान को देखना है। मैं वो आईना दूंगा जिस आईने में हम सब अपने अपने ईमान का जायज़ा लें कि आया हमारा ईमान कहीं कम तो नहीं, हमारे ईमान के चेहरे पर कहीं वक्त के गर्दो गुबार तो नहीं पड़े, हमारा ईमान कितना साफ़ और सुथरा है, हम किस तरह से मोमिन हैं, हम कैसे मोमिन हैं। मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला फिर इस ईमान के फ़ायदे क्या हैं, इसके फ़वाइद क्या हैं, ये तमाम सब चीज़ें मैं आपकी खिदमत में मैं रखने की कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह हम सब मुसलमानों को सहीहुल अकीदा मोमिन बनाए और हम सब जितना कहें जितना सुने उसके ऊपर उससे ज़्यादा हमें अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। मैं अपने उन इख्वान से एक हदीस पाक के हवाले से अक्लमंदों के लिए इशारा काफ़ी है कि जब जहाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ जाया करते थे तो जाहिर है कोई घोड़ों से, कोई पैदल, कोई ऊँटों के ऊपर सवार मैदान जहाद में जाया करते थे। उस वक्त जहाँ भी सहरा में, वादी में कहीं उतरते, आप खुद सऊदी अरब के अंदर रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप देखते हैं यहाँ कितने सहरा, कितनी वादियाँ हैं और धूप की तपिश और उसकी गर्मी और उसकी तमाजत और फिर जलते हुए रेतों की हरारत का आपको बखूबी अंदाज़ा है। वो हमारे इख्वान जो बकरियाँ ऊँट चराते हैं उन्हें बहुत अच्छी तरह से इल्म है, जहाँ पेड़ का कहीं साया भी नहीं, वादियाँ थोड़ी बहुत कहीं सरसब्ज़ो शादाब होती हैं, जहाँ कहीं आप किसी पहाड़ के दामन में बैठ कर आप सुस्ता लेते हैं, साया हासिल कर लेते हैं। ऐसे मौके पर जहाँ 2,000, 5,500, 2,200 सहाबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैदान जहाद में जा रहे हों, वहाँ इकट्ठा किसी साये का हासिल करना बड़ा मुश्किल काम होता था। लेकिन उनका काम यह था कि जब मैदान में कहीं उतरते, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पड़ाव डालने का हुक्म देते तो सहाबा साये की तलाश में टोलियाँ बना बना कर इधर उधर बिखर जाते थे और बिखर कर बैठते थे। एक दिन मदनीय ताजदार हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिखरे हुए सहाबा की इन हालतों को देखा तो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा तुम्हें इस तरह बिखर करके बैठना हमें अच्छा नहीं लगता है। अल्लाह अकबर। इस तरह अलग अलग होकर के बैठना हमें अच्छा नहीं लगता है, इस तरह जुदा जुदा होकर के हमें अच्छा नहीं लगता है। कितनी अच्छी बात हो कि तुम सब मिल करके बैठो, तुम सब बैठो तो इकट्ठा होकर के बैठो, जमा होकर के बैठो, मुझे ये बात बड़ी अच्छी लगती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुनते ही सहाबे कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन जो सरापा मुती, सरापा फरमा बरदार थे, रावी कहते हैं कि अल्लाह की कसम हमने अपने नबी की इस बात को सुना वो दिन और फिर कहीं भी, जहां कहीं हम बैठते थे, जहां कहीं हम इकट्ठा होते थे, इस तरह से मिल के बैठते थे कि हमारे ऊपर अगर एक चादर तान दी जाती तो हम सब उन चादरों के बीच में आ जाया करते थे। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, हम अपने नबी की उम्मत के परवाने हैं, हम अपने नबी की उम्मत हैं, हम अपने नबी के से मोहब्बत करने का दावा रखते हैं, हमें भी चाहिए कि जब हम बैठें तो मिलजुल करके बैठें। मोहब्बत पैदा होती है, उल्फत पैदा होती है, रब की रहमतें मुंतशिर नहीं हो पाती, बल्कि अगर आप बारिश हो रही हो, आप एक बर्तन यहाँ रख दें, एक बर्तन वहाँ रख दें, या यूँ हाथ फैला करके अगर बारिश को रोकें तो मैं समझता हूँ आपकी हथेलियों में कुछ भी नहीं आएगा, लेकिन अगर इन्हीं दोनों हथेलियों को इकट्ठा कर लें तो आपकी ये हथेलियाँ भर जाएंगी। तो रब की रहमतें नाजिल हो रही हैं, ये हमारा ईमान
ईमान और अकीदा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अहले मजलिस के ऊपर रब की रहमतें नाजिल होती हैं, अल्लाह का सुकून नाजिल होता है, अल्लाह के फरिश्ते उन्हें ढांप लेते हैं, तो क्यों ना हम अल्लाह के फरिश्तों के उन परों के साए में आएं और इकट्ठा होकर के बैठें। अल्लाह हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। एक दूसरी बात मैं आपको ये भी अर्ज़ करता करूं, इस दौर में इस किस्म के दीनी मजालिस का इनेकाद ये बहुत बड़ी दौलत है हमारे लिए और बहुत बड़ी नेमत है, हमें इनको नहीं खोना चाहिए। आपके मस्जिद के इमाम मोहतरम और आपके दाई मोहतरम बिरादरम शुएब मदनी हफ़िज़हुल्लाह अभी आपके सामने तर्जमा की रोशनी में यही बातें बता रहे थे। अल्लाह के घर में एक तो सबसे खैर बुकाइल अर्द मसाजिद उबैतुल्लाह, दुनिया में सबसे बेहतरीन मकाम अल्लाह के घर हैं, अल्लाह की मसाजिद है। एक तो आप यहां बैठे हैं, दूसरे दीनी मजलिस अल्लाह का जिक्र हो रहा है, तीसरे रब की रहमतें, तो हमें चाहिए कि नहायत ही अदब और एहतराम के साथ बैठें और नहायत ही सुकून और इत्मीनान के साथ बैठें। और एक बात याद रखें, हमारे बहुत सारे इख्वान हैं जिन्हें अल्लाह ने हिदायत दे दी, अल्हम्दुलिल्लाह नमाजी हो गए, परहेजगार हो गए, मुवहिद हो गए, मुत्तबे सुन्नत हो गए, अल्लाह ने उन्हें दीन की दीन और दुनिया दोनों अता फरमाई। अब इस तरह की मजलिसें जब बपा होती हैं तो ये सोचते हैं कि चलो क्या फ़ायदा इतने डेढ़ दो घंटा तकरीर सुनने का, अरे हम तो अल्हम्दुलिल्लाह सुधर गए, अल्लाह के फजल से सही रास्ते पर आ गए, क्या ज़रूरत है, चलो इतनी देर तक हम कुछ किताब मुताला कर लेंगे और कुछ हम और इल्मी फ़ायदा हासिल कर लेंगे। इसमें कोई शक नहीं कि अगरचे वो दो एक घंटे में इल्मी फ़ायदा बहुत ज़्यादा हासिल कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा अपने उन दोस्तों से जो ये जहन रखते हैं वो एक बहुत बड़ी नेमत से महरूम हो रहे हैं, एक बहुत बड़ी नेमत से महरूम हो रहे हैं। और वो नेमत क्या है वो भी मैं आप हजरात को बताता चलूं। वो बड़ी नेमत ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे रसूल हैं, हादी हैं, इमाम हैं, रहबर हैं, रहनुमा हैं, वो फरमाते हैं और उनकी बात झूठी नहीं हो सकती, नऊज़ बिल्लाह, वो जो भी फरमाते हैं अल्लाह की तरफ से, उन जुबान उनकी होती है, फरमान अल्लाह का होता है, अर्श वाले का होता है। कहते हैं कि जब मजलिस ख़त्म होती है, जब मजलिस ख़त्म होती है तो मजलिस के खात्मे पर जब लोग अपने घरों की तरफ पलटने लगते हैं तो जो फरिश्ते हाजिर रहते हैं, जो फरिश्ते हाजिर रहते हैं अहले मजलिस के दरमियान, वो फरिश्ते उन लौटने वालों को कहते हैं, ऐ अल्लाह के बंदो अपने घरों की तरफ लौट जाओ, अल्लाह ने तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमा दिया है। सुभान अल्लाह, ये कितनी बड़ी रहमत है। हम तो सरापा गुनहगार हैं, शबो रोज़ गुनाहों में डूबे हुए, उठते बैठते चलते फिरते, तजारत बिजनेस काम हर जगह हमसे गुनाह होते हैं, छोटे हों बड़े हों जो भी हों, अल्हम्दुलिल्लाह जो है ऐसी मजलिसें हमें मिलती हैं, ऐसी मजलिसों में हाजिर होना बहुत बड़े शर्फ की बात है। मेरे अजीज़ों, मेरे भाइयों, ये नबी की विरासत की मजलिस है। नबी ने कोई माल दौलत नहीं छोड़ी है कि माल दौलत छोड़ के गए हों और वो उम्मत में तकसीम हो रही, नबी ने जो चीज़ छोड़ी है यही इल्म की दौलत छोड़ी है। तो आप वारिसीने उलूमे अंबिया हैं, आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लोग हैं, आपको ज्यादा हक पहुंचता है कि आप नबी की ये विरासत जो इल्मी तौर पर छोड़ के गए हैं आप उसको हासिल करें। और इंशाअल्लाह हमारी मजलिसों में काल अल्लाह और काल रसूल ही होते हैं, अल्लाह का फरमान होता है या मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान होता है, इसके सिवा हमारे दामन में, हमारी झोली में तीसरी कोई चीज नहीं है। और आज भी मैं जो समरात ईमान के मौजू पर जो मालूमात लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, रब्बुल्जलाल की कसम है, कुरान करीम की मोतियाँ हैं, अहादीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवाहरात हैं, जो मैं आपके दामनों में रोलना चाहता हूँ, आपके दामन दिल में बिठाना चाहता हूँ। आओ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस विरासत से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो दौलत छोड़ी है इससे अपने दामन मुराद को भर लें और आज की मजलिस में हर बुराइयों से और अपने मासी और जुनूब से सच्चे दिल से तौबा करते हुए रब्बुल्जलाल से सही ईमान तलब करें, ताकि जब हम सही मोमिन बने तो हम उसके समरात और उसके फलों से हम अच्छी तरह वाकिफ हो सकें। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, ईमान एक दरख्त की मानिंद है जो किसी के दिल में लगता है कि नहीं? आप अपने दिल में उस दरख्त को लगाते हो, बढ़ाते हो, उसको सजाते हो, संवारते हो। ईमान की मिसाल एक पेड़ जैसी है, एक दरख्त जैसी है। अब मैं आपको बताऊं, आप मुसलमान क्यों हुए, आप मोमिन क्यों हुए, आप ईमान क्यों लाए, जाहिर है अगर आपसे पूछा जाए तो आप सीधे तौर पर यह कहेंगे कि हम ईमान अल्लाह पर इसलिए लाते हैं कि अल्लाह हमें दुनिया में भी खैर अता फरमाए और आखिरत में भी हमें अल्लाह जन्नत दे दे, है ना? यानी ईमान का फल खाने, अल्लाह ने अल्लाह की नेमतों को बटोरने के लिए, अल्लाह की नेमतों को हासिल करने के लिए आप अल्लाह के ऊपर ईमान लाए हैं, है कि नहीं? कि हमें अल्लाह ताला जन्नत में, दुनिया आखिर मरने के बाद जन्नत दे दे और जब हम अल्लाह से मिले तो अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, ये मतलब और ये मकसद है। यानी आपने जो ईमान लाया उसका फल आप खाना चाहते हैं, है कि नहीं?
बेआईन ही इसी तरह से, जैसे दुनिया में आप एक दरख्त लगाते हैं, एक पेड़ आपने आम का लगाया, क्यों लगाया, ताकि और फिर ताकि आप उससे फल खाएं, आपकी औलाद आल औलाद उससे मुस्तफीद हो, आम अमरूद इमली जिसके भी फल आप लगाते हैं, पेड़ लगाते हैं, आप उससे